सब कुछ उपयोगी है और वही तुम्हारा भगवान है। तुम्हारा ज्ञान ही, तुम्हारी बुद्धि ही, तुम्हारा सामर्थ्य, तुम्हारा बल, ये प्रकृति, समुद्र, नदियां, पहाड़े, ये सब परमात्मा स्वरूप ही है। ठंडी हवा जब चले काली घटा, मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए। ओम श्री विष्णवे नमः, विष्णवे नमः, विष्णवे नमः। परमात्मा का प्रत्यक्ष अनुभूति करने हेतु ये संसार में सभी व्यक्ति कुछ न कुछ आतुर और प्रयत्नशील रहते हैं। प्रभु परमात्मा हमारे प्रत्यक्ष है, हमारे सान्निध्य में विराजमान है। मैं ये अपनी रचना द्वारा आपको प्रस्तुत करता हूं कि परमात्मा को ढूंढो, तुम्हारे पास में है। अपने प्रज्ञा चक्षु को खोलो, अनुभूति करो। तुम्हारे व्यवहार में जो मैं बता रहा हूं सब कुछ उपयोगी है और वही तुम्हारा भगवान है। तुम्हारा ज्ञान ही, तुम्हारी बुद्धि ही, तुम्हारा सामर्थ्य, तुम्हारा बल, ये प्रकृति, समुद्र, नदियां, पहाड़े, ये सब परमात्मा स्वरूप ही है जो तुम्हारे उत्कृष्ट जीवन के लिए सहायक रूप है। परमात्मा कहाँ कहाँ है ये मैं आपको बता रहा हूँ। जरूर मेरी रचना आपको पसंद आएगी और अवश्य विश्वास है कि मुझे परमात्मा, आप सभी को परमात्मा अवश्य प्रत्यक्ष होंगे। जब चले ठंडी हवा, जब चले ठंडी हवा, जब चले काली घटा, मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए, तेरी याद आए, तेरी याद आए। तेज सितारों की सुधा, सूरज की नोखी छटा, शीतल चंदे की कला, बादलों की ये रमत, बादलों की ये रमत। जब चले ठंडी हवा, जब चढ़े काली घटा, मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए, तेरी याद आए। मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए। नदियों में बहता हवा, नदियों में बहती, नदियों में पानी बहे, सूरों की बहती हवा, सूरों की बहती हवा, लहलहाती ये फसल, बरसाती ठंडी हवा, बरसाती ठंडी हवा। मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए, तेरी याद आए। फूलों से महकी सुआ, फूलों से महकी सुआ, पक्षियों की चहचही, पक्षियों की चहचही, सागर की ये संपदा, बालकों की हंसी खुशी, बालकों की हंसी खुशी। मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए, तेरी याद आए। और कहा भगवान देखिए प्रत्यक्ष है। पहाड़ों की ऊंची शिखा, पहाड़ों की ऊंची शिखा, धरती माँ की ये क्षमा प्रति धरती आपको खड़े रहने के लिए अक्षम्य निर्विवाद आपको स्थान देती है, क्षम्य रखती है। आपके क्रूर प्रयत्नों को भी वो क्षम्य करती है। ये धरती की क्षमा है जिसे अपना अस्तित्व टिका हुआ है। अद्भुत है तेरी दया और परमात्मा की दया कि हम सक्रिय है, जीवित है, क्रियाशील है। पहाड़ों की ऊंची शिखा, धरती माँ की एक क्षमा, प्रभु तेरी ये लीला, अद्भुत है तेरी दया, अद्भुत है तेरी दया, तेरी दया, तेरी याद आए। मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए।
जब चले ठंडी हवा, जब चढ़े काली घटा, मुझको है मेरे खुदा, मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए। ये प्राकृतिक स्वरूप परमात्मा के आप सानिध्य में रहिए, प्रत्यक्ष है, आपको आनंदानुभूति होगी। ये सब आपको ये पारितोषिक है परमात्मा का। जब चले ठंडी हवा, जब चले काली घटा, मुझको है मेरे खुदा तेरी याद आए।